तो नुमान भाई पूछ रहे हैं अभी क्या करना है बताएं। क्या कर लाइट बंद कर रही है। नहीं लाइट आ रहा है। अच्छा बोले ना सर, आप करें ना। कौन सा फोन लिया है कुछ बताएं ना भाई को, थोड़ा सा आइडिया दें क्या नीचे बोले ना। 15 Pro Max और 1 TB है। 15 Pro Max 1 TB नुमान भाई को दिया है। इनको पहले भी हम बहुत सारे फोन दे चुके हैं और कैसा एक्सपीरियंस था हमारे साथ? बहुत अच्छा हैं थम्स अप। थम्स अप, अंग्रेजी बोल रहे हैं पर हम। हाँ और कुछ बोल ना, तारीफ उस खुदा की जिसने जाम रहा है हमारे बारे में कुछ बोल, इट्स फॉर यू के बारे में बोल। इट्स फॉर यू के बारे में दोस्तों को अपने कोई मैसेज हो ना। इट्स फॉर यू के बारे में यही कि अच्छा है, अच्छा फीडबैक है इनका। हाँ, और कितने फोन लिए अभी तक? सारे फोन सारे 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 इनसे इतने सता इतना हो गया, सारे फोन हमसे अनबॉक्स करेंगे। अच्छी लाजमी कौन है? वो तो लाजमी है। ये आपने कैसे देखा? ठीक है।